अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है। आज एक और न्यू व्लॉग के साथ आज का व्लॉग कुछ ऐसे है कि ये है रूबिक्स क्यूब। पहले हम इसको स्क्रैम्बल करेंगे, फिर हम इसको बनाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। गाइस ये देख सकते हैं पूरी स्क्रैम्बल हो गई है, कोई मतलब सही बनी नहीं हुई है। मैं अब इसे बनाने लगा हूँ। चलिए बनाते हैं, आप देखें। चलिए शुरू करें बना। ये देखिए पहली ऊपर वाली साइड सोल्व हो गया। अब दूसरी लेयर सोल्व करने लगा हूँ। चलिए दूसरी साइड भी सोल्व हो गई, बस आखिरी रह गई। अब ये सोल्व करनी है। ये बनने लगी है, देख सकते हैं आप। बस थोड़ी सी रह गई है, बन गई। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, जिसमें हमने ये क्यूब सोल्व करके आपको दिखाई है। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक जरूर पहुंचे। फिर मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।